एक तोता और एक फाख्ता कैसे आराम से बैठे हैं सब। दोनों पक्षी लगभग बराबर ही साइज़ के होते हैं। ये दोनों पक्षी बहुत प्राणी जगत के, पक्षी जगत के बहुत ही भोले भाले, मतलब क्या कहेंगे, निष्प्रिय और निश्चल होते हैं। तोते तो खैर बाग बगीचों का कुछ नुकसान भी करते हैं, लेकिन ये फाख्ता जो होती है बहुत भोली प्राणी होती है, प्राणी पक्षी होती है, भोली पक्षी होती है। ये कुछ भी नुकसान नहीं करती। ये सरसों वगैरह जो खेतों से झड़ जाता है उसको ये खाती है, चुगती रहती है, और ये पता ही नहीं लगता कि चुग क्या रही है, और स्वस्थ रहती है। देखिए, ये मेरे यहाँ घोंसले भी बनाई थी तोते का, भी मैंने कुछ दिन पहले भी वीडियो बनाया था। देखिए, ये है फाख्ता तो इधर आ गया। देखिए, जोड़ी में आ गए दोनों, ये पति पत्नी लग रहे हैं। देखिए कैसे प्यार से बैठे हैं, और तोता जी अकेले बैठे हैं। देखिए, पक्षी जगत देखिए, चिड़िया कितने भोले हैं, कितने निश्चल जीव हैं, लेकिन आदमी मनुष्य इनका आवास, जंगल, पेड़ तेजी से विध्वंस कर रहा है। सभी का हार्दिक अभिनंदन। आज क्रिसमस डे है, 25 दिसंबर 2019 है। सभी को मेरा हार्दिक अभिनंदन। मैं गाजियाबाद से निर्मल कुमार शर्मा, गौरैया एवं पर्यावरण संरक्षण बोल रहा हूँ। सभी को सुदीर्घ एवं स्वस्थ जीवन की कामना करता हूँ। नमस्कार।